हेलो। मुझे ना सर्दी खांसी हो गई थी तो मैं थोड़ा सा बना रही हूँ यहाँ पे काढ़ा। तो इसके लिए मैंने पानी में डाला है अदरक कूट के, तेज पत्ता, लौंग। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ताल मिश्री जिसे पाम कैंडी बोलते हैं। और यहाँ पे मैंने डाला हुआ है काली मिर्च का पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और तुलसी के पत्ते। इसे अच्छे से उबालेंगे जब तक इसका कलर रेड कलर ना हो जाए। ये देखिए रेड कलर हो चुका है। इसी तरह आपको पीना है गुनगुना, बहुत राहत मिलती है फ्रेंड्स। और इसी तरह की वीडियो के लिए, इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए डू सब्सक्राइब।